नमस्कार। न ये करें न वो करें, मेरी वीडियो देखने के लिए मुझे फॉलो करें। क्या तुम ये सब कहीं और नहीं कर सकते? हाँ, मैं आपसे परेशान नहीं करूंगा। मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ। इस चीज पर बैठकर? हाँ, मैं इसी पे उड़ के जाने वाला हूँ। कोई शक? तुम देखते रहो, इसकी मदद से अगले 5 मिनट में मैं अपने घर पे पहुँच जाऊंगा। चलो नील, ये मैं चला। ये तो मैंने सोचा नहीं था। लगता है बॉब फाइनली अपने जगह पर पहुंच ही गया। वो देखो प्रोफेसर, जैसे मैंने आपको बताया था, ये आइलैंड पर कोई नहीं रहता और वहीं पर है वो वोल्केनो। बहुत बढ़िया। ऑपरेशन सैटर्न के लिए ये लोकेशन एकदम परफेक्ट है। अब पूरी दुनिया मेरे नाम कॉस्मोटर्नस को जानने लगेंगे और नासा में बैठे हुए बेवकूफ ये समझ जाएंगे कि उन्होंने किसे बाहर निकाला है। क्या आपको लगता है ये काम करेगा? हाँ बिल्कुल, मैंने कोई कसर नहीं छोड़ी है। हर एक कैलकुलेशन को मैंने 3-4 बार चेक किया है। इंसान को सैटर्न पर भेजने का मेरा ये मिशन मैं कामयाब करके ही रहूंगा। इंसान? आपने पहले ऐसे नहीं बताया था। ऐसे काम के लिए खुद से तैयार होने वाला कोई बड़ा पागल ही होगा। हेलो हेलो, कोई है वहाँ पर? सुनिए अंकल जी, अगर आप न्यूयॉर्क जा रहे हो तो मुझे लिफ्ट दे सकते हो क्या? हाँ? ओह, थैंक यू। देखो पहलवान, मैं पैसे नहीं दे रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तुम मुझे ऐसे ले जाओगे। वैसे अब मैंने न्यूयॉर्क जाने का इरादा बदल लिया है। न्यूयॉर्क? लेकिन हम तो तुम्हें न्यूयॉर्क से भी बहुत दूर भेजने वाले हैं। अब मैं क्या करूँ? देखो बॉब जिंदा है। ओह थैंक गॉड। ओह नील, देखो तो बॉब आ चुका है। और उसे पकड़ लिया है। सही कहा डार्लिंग, लेकिन बॉब तो पकड़ा गया है। बॉब पकड़ा गया? लेकिन कैसे? कैसे मतलब? मैंने पकड़ा उसे। अब मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। लेकिन बॉब का क्या? बॉब को तो हम स्पेस में भेजने वाले हैं। अगर तुम नहीं जाना चाहते तो तुम मेरे रास्ते से हट जाओ। कुछ ना करने के लिए शुक्रिया। घबराओ मत बॉब, मैं तुम्हें बचाऊंगा। जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी भागो। कल तक हमारा स्पेसशिप पूरा रेडी हो जाना चाहिए। क्या कल तक मैं अगर ऐसे ही दौड़ता रहा तो मैं पतला हो जाऊंगा। हमें उसे यहाँ से निकालना होगा। ऐसा कर सकते हैं। यहाँ से ऐसा देते हैं, यहाँ से वैसा लेते हैं और यहाँ से। जल्दी करो नेल, कुछ सोचो। हाँ, मुझे मिल गया। बॉब को बचाने के लिए हमें ज्वालामुखी को फोड़ना होगा। हाँ सही कहा। नेल, तुम बहुत कमाल हो दोस्त। तो अब जल्दी बताओ आगे का क्या प्लान है? अब ज्वालामुखी तो अपने आप से तो नहीं फटेगा, हमें ज्वालामुखी को फटने जैसा दिखाना होगा। एक नकली विस्फोट? बिल्कुल सही कहा। और हम ये ऐसे करेंगे। ये मेरे दोस्तों के लिए एक सीक्रेट जगह है। यहाँ से हम जल्दी पहुँच जाएंगे। वाव। पहले तुम जाओ दोस्त। इन लकड़ियों से काम आसान हो जाएगा।
डार्लिंग, मुझे लगता है यहाँ बहुत गर्मी है, चलो लेफ्ट साइड चलते हैं। लेकिन मुझे लगता है हमें राइट की तरफ जाना है डार्लिंग। क्या मैं इसे हटा दूं? हाँ प्लीज हटा दो। चलो अब इसे वोल्केनो बनाते हैं। 1 2 1 2 3। हाँ? अब वो क्या था? लगता है ये फटने वाला है। ऐसा नहीं हो सकता है मेजर, ये ज्वालामुखी फटता नहीं है। किसी ने तो ज्वालामुखी जगा दी है, अब सब खत्म हो जाएगा। लेकिन ये मिशन और मेरी पूरी मेहनत, मेजर हमें इस रॉकेट को बचाना होगा। अरे रॉकेट को भूल जाओ, पहले अपनी जान बचाओ। रुको, तुम मुझे भूल रहे हो। ये तो रुक गया। Yes! दोस्तों, मेरे कैलकुलेशंस के हिसाब से हमारे पास सिर्फ 10 सेकंड रह गए हैं, नहीं तो पानी भर जाएगा। 9 8 7 जल्दी करो। 6 5 4। डार्लिंग, तुम इसे छोड़ दो। नहीं डार्लिंग, तुम मेरी मदद करो। संभाल के। आवाज कहाँ से आ रही है? उन्हें पकड़ो मेजर, वो सब कुछ बर्बाद कर देंगे। बढ़िया बढ़िया बढ़िया। तो तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो? अच्छा, तो वोल्केनो फटने की वजह तुम लोग थे। बहुत अच्छा आइडिया था नेल। कोई और आइडिया है तुम्हारे पास? मेरे पास एक आइडिया है और वो बहुत बढ़िया है। हाँ? वो आयरी। बहुत बढ़िया। मेरे अगले मिशन के लिए मुझे सारे पायलट्स मिल गए। प्रोफेसर, हम बस अभी टेक ऑफ करने ही वाले हैं। आज हम इतिहास रचने वाले हैं। अरे नहीं बॉब। 10 9। मैं मानता हूँ मुझे पूरी दुनिया घूमनी थी, पर ऐसे रॉकेट पर नहीं। 6 5 4 3 2 1। मुझे लगता है ये काम नहीं कर रहा। अब ये यहाँ सब क्या हो रहा है? मुझे यकीन है कुछ नहीं हुआ होगा। कुछ तो छोटा सा प्रॉब्लम होगा, मैं अभी ठीक करके आया। हाँ हाँ। तुम किसका इंतजार कर रहे हो मेजर? फ्यूज बॉक्स तक पहुंच नहीं पा रहा, ये डॉग बीच में आ रहा है। दफा हो जाओ यहाँ से। देखो प्रोफेसर, ये काम कर रहा है। बहुत बढ़िया। अब उस डॉग को इसमें वापस ले और इसे ऑर्बिट पर भेजते हैं। हाँ दोस्तों, मैं आज बाल बाल बच गया। ये फेक नहीं है, ज्वालामुखी सच में फटने वाला है।
ये डोर तो लॉक हो गया। जल्दी बॉब, जल्दी करो, हमें यहाँ से बाहर निकालो। जल्दी करो बॉब। बच गए। ओह, ये तो आयरी है। तुम्हें क्या लगता है वो कहाँ तक पहुँचेंगे? मुझे तो लगता है वो ऑर्बिट में अटक गए हैं। ओह, इससे अच्छा इन दोनों के साथ और हो भी क्या सकता है। चलो अब गाना बजाए। 1 2 1 2 3